वालेकुम, उम्मीद करते हैं सब लोग ठीक होंगे। तो वेलकम है आज के हमारे न्यू व्लॉग में। आज हम लोग जा रहे हैं जी इस वाली साइड पे, रावल डैम वाली साइड पे, ठीक है। फिश का शिकार, यादियों के लिए मछलियों का शिकार, ठीक है। तो वहाँ जाके आप सबको बताएंगे। 2000 years later. कि हम लोग आज पहुँच चुके हैं जी रावल डैम। तो आपको बताया था कि आज रावल डैम शिकार जाना है। ये चेक करें, ये जी रावल डैम आ गया। आगे चल के देखते हैं क्या हिसाब किताब है। जैसे जैसे आगे चलेंगे तो आपको अपडेट करते रहेंगे। जैसा कि हम लोग पहुँच चुके हैं जी रावल डैम पे। ये चेक करें रावल डैम का व्यू, ठीक है। आवाम लगी हुई है, हमारी आवाम बना रही है चीज़ें में आ रहा है जी कि ये स्कूटर बज रहा है पीछे, ठीक है। पानी खोलने लगे हैं, पता चलता है क्या होता है। हाँ जी, कितनी देर है उस्ताद जी? बना रहे हैं। अच्छा, हाँ हम लोग पहुंच चुके हैं। ये भाई, ये एक मच्छी पड़ी है, शायद नज़र आ जाए। ये है मरी हुई, लेकिन आपको दिखा देते हैं। चलो हो जाए, जैसे जैसे होता जाएगा आगे बढ़ते जाएंगे, हम आपको बताते जाएंगे सारी। ये एक चाल आई है, ये भाई चेक कर रहे हैं। तो अगर कोई होगी तो बताएंगे। नहीं, अभी तक शायद कुछ भी नहीं लगा। एक सांप आपको ज़रा चेक कराते हैं। ये जा रहा है, किधर गया हुआ? मेरे सामने मछली शायद। ये आपको नज़र आ रहा होगा आगे की तरफ। तो हमारे अड्डे पे जी चाल हो रही है, इधर भी बैठे हैं। अब देखते हैं क्या बनता है। हल्की हल्की चाल होती है, लेकिन देखते हैं क्या होता है। हल्की हल्की इस पे चाल, ये देखिए, ओए सही कैप्चर हुई है। ये इधर भी बैठे हैं, ये एक आ गई है, चेक कराते हैं। ओए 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 ओए, इधर इधर जरा आगे कर सा, आगे कर। ये इतनी बड़ी, छोटा दाना था। हम करने लगे हैं इसको रिलीज, करो जी। ये चीज तो शिकारियों से शिकारियों शिकार शुरू है जी। ये हल्के हल्के लग रहे हैं चिड़े, ठीक है, और लगे हुए हैं। ये सारा सिस्टम खींचो, जा निकलेगी या टूट जाएगी। हाँ, बस एक काम हो जाएगा। ये सारा व्यू है जी इसका। ये कुड़ियाँ शुनियाँ लगी हैं। ये इधर भाई वो बैठे मलक और वो अब्दुल्ला। देखते हैं फिर आगे क्या होता है जी। आज का व्लॉग हम लोग करते हैं यहीं पे ख़त्म। अब वापसी घर की तरफ जा रहे हैं। तो नेक्स्ट इंशाल्लाह फिर आएंगे तो आपको दिखाएंगे और शिकार, ठीक है। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ कर दे भाई। अल्लाह हाफ़िज़।